अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है और दुआ करती हूँ कि आप लोग भी बिल्कुल खैरियत से हों। तो जी ये है फ्राइडे नाइट और मैं जो है यहाँ पे बना रही हूँ अचार गोश्त। ऑलमोस्ट बन ही गया है। तो मैंने जो है ये लेकर जाना है कल, क्योंकि आजकल जो है सैटरडेज़ को हम लोग वन डिश कर लेते हैं और मैंने ये डिसाइड किया था कि मैं अचार गोश्त बनाऊंगी। थोड़ा सा मैंने इसकी ग्रेवी जो है उसको लूज़ रखा है, क्योंकि कल ये दोबारा गर्म होगी तो फिर ये बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी। इस वजह से मैंने इसको थोड़ा लूज़ रखा है और बस ये मैंने बना कर रखी। और उसके बाद जो है हम लोग आ गए मेट्रो पे। मेट्रो जो है मेरे घर के काफ़ी करीब है, मतलब कि इतना करीब हो जाता है कि आप वॉकिंग डिस्टेंस कह लें, या अगर हम लोग अपनी गाड़ी पर आएँ तो हमें हार्डली 5 मिनट्स भी नहीं लगते हैं। तो बस ये जो है मैंने यहाँ पे आई थी कि मैं यहाँ पे देखूँ कि कौन सी ऑफ़र्स आई हुई हैं, क्या डील्स चल रही हैं, क्योंकि मैं ग्रॉसरी भी यहाँ से समटाइम्स ले लेती हूँ, बट मैं मंथ में एक बार मेट्रो या हाइपर स्टार ज़रूर आती हूँ ये देखने के लिए कि क्या डील्स चल रही हैं, क्या ऑफ़र्स हैं। तो उस हिसाब से जो है जो मुझे रिजनेबल लगता है मैं ले लेती हूँ। सेकेंडली ये कि मैंने कुछ फ्रोज़न फूड भी लेना था और मुझे यहाँ की केक रस्क बहुत अच्छी लगती हैं, बहुत बहुत ही टेस्टी होती हैं, तो बस वो भी मैं ले लेती हूँ। और उसके अलावा जो है बड़ा पैकेट मैंने नहीं लिया, मैं छोटा ही ले रही थी, क्योंकि अभी छुट्टियाँ आ रही हैं मुहर्रम की, तो उसमें हम लोगों ने आउट ऑफ स्टेशन जाना है, तो इस वजह से मैं बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं ले रही हूँ। और फ्रोज़न फूड मैंने लिया है, क्योंकि आजकल इतनी ज़्यादा मैं बिज़ी हूँ कि समटाइम्स ये होता है कि कुछ ना हो तो हस्बैंड भी बना कर खा लेते हैं, या मेरे लिए भी इजी रह जाता है। बहुत ज़्यादा फ्राइड फूड तो मैं नहीं खाती, ना अवॉइड करती हूँ, बट समटाइम्स ये होता है कि बहुत ही कम ऑयल में या शैलो फ्राई कर लें, या फ्राई भी ना करें बेक कर लेती हूँ। इस तरह से जो है मैं बना लेती हूँ। तो या फिर वीकेंड्स पे तो हम फ्राई खाते ही हैं, अच्छा लगता है। वीकेंड्स पे सैटरडे या फिर संडे को एक दिन लाजमी जो है मैं बनाती हूँ इस तरह की चीज़ें। तो ये मैंने चीज़ें ली और उसके बाद मैं देख रही थी यहाँ पे कि और मुझे क्या चाहिए। डेफ़िनेटली मैंने ग्रॉसरी तो लेनी नहीं थी कि मुझे बहुत ज़्यादा चीज़ें चाहिए थी। यही छोटी मोटी चीज़ें जो हैं रोज़मर्रा की जो खाने के लिए होती हैं, और मुझे जो है ये चीज़ें काफ़ी अच्छी लगती हैं, बट मैं बहुत कोशिश करती हूँ मैं अपना हाथ रोकूं, बट फिर भी जो है मैं क्या करूँ कि मुझसे रहा नहीं जाता। कोशिश पूरी होती है, खैर बहुत ही कम खाती हूँ, बहुत ही कम, बट खाती ज़रूर हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है। और उसके बाद जो है हम लोग आए यहाँ स्वीट्स के सेक्शन में। मेरा बहुत दिल चाह रहा था, खाना खाया हुआ था हम लोगों ने, तो मेरा काफ़ी दिल चाह रहा था कि मैं कुछ चॉकलेट टाइप में कुछ खाऊं, मीठा खाने को दिल चाह रहा था। तो कुछ मैंने चॉकलेट्स ली भी सही, बट ये है कि ज़्यादा नहीं, क्योंकि जब ले लो तो डेफिनेटली फिर खाई भी जाती है, तो इस वजह से थोड़ा सा मैं सोच कर ले रही थी, बट ली सही मैंने, चॉकलेट्स ली। और उसके बाद जो है मैं यहाँ पे अपने हस्बैंड से ये बात कर रही थी कि हम लोग चलते हैं कि जो बेकरी सेक्शन है वहाँ से अच्छी सी कोई ब्राउनी लेते हैं, चॉकलेट ब्राउनी। बट इस टाइम काफ़ी देर हो गई थी, और इस टाइम हमें आई थिंक घंटा यहाँ पे हो लगा था हम लोगों को, 10:30 जो है वो हो ही गए थे। तो जब हम लोग वहाँ गए तो ऑब्वियसली जब वीकेंड होता है तो चीज़ें जो हैं वो ऑलमोस्ट जल्दी ही ख़त्म हो जाती हैं। तो मैं जब यहाँ पे आई तो सिर्फ यहाँ पे कॉफ़ी में फ्लेवर में पड़ी थी, और उसके अलावा ये एक स्ट्रॉबेरी में पड़ी थी। उसके अलावा मेरा दिल चाह रहा था थोड़ा सा कुछ चॉकलेट खाने का, चॉकलेट फ्लेवर में कोई फज ब्राउनी हो गई, या कोई भी चीज़ केक इस टाइप की कोई चीज़, बट ऐसा कुछ भी चॉकलेट में नहीं था। और हर चीज़ बाकी अवेलेबल थी, बट हम लोगों ने खाना खाया हुआ था तो इसलिए हमें नहीं चाहिए थी। और यहाँ पे जो है मैं कर रही हूँ अपना लंच। ये है सैटरडे की मॉर्निंग, 11 साढ़े 11 का टाइम है, और यहाँ पे मैं कर रही हूँ अपना लंच। और आप देख सकते हैं जो रात को मैंने अचार गोश्त बनाया था, और मेरी एक और जो कोलीग हैं वो लेके आई थी सैलेड, और हम लोगों ने नान मंगवा लिए थे। तो काफ़ी मज़ा आया था, बहुत मज़ा आया था। गरम गरम जो नान के साथ अचार गोश्त जो था वो काफ़ी अच्छा लग रहा था। कोल्ड ड्रिंक्स भी हम लोगों ने ले ली थी वहाँ से,
और उसके बाद जो है स्वीट डिश में हम लोगों ने मेरी एक कोलीग, दूसरी जो कोलीग हैं वो लेकर आई थी रसमलाई, और बहुत ही मज़े की थी, बहुत इन्जॉय किया। और हम लोग जब पूरा वीक काम करते हैं, इतनी हमारी हेक्टिक रूटीन होती है, तो सैटरडे को पूरी कोशिश होती है कि हम लोग थोड़ी बहुत इन्जॉयमेंट इस टाइप की कर लें। काफ़ी अच्छा लगता है हम लोगों को। हम लोग गपशप भी लगाते हैं, लंच भी साथ करते हैं और काफ़ी इन्जॉय करते हैं। और उस दिन हम ब्रेकफास्ट बहुत ही लाइट करते हैं अपना। और घर आने के बाद बस मैंने थोड़ा सा रेस्ट किया, और ये है शाम का टाइम। मैं गूंद रही हूँ यहाँ पे आटा, और आटा मैं हाथ से गूंद रही हूँ। मैं थोड़ा सा अवॉइड इसलिए करती हूँ कि मेरी राइट जो रिस्ट है, कलाई जो है, उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गया था। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि मेरे हस्बैंड का एक्सीडेंट हुआ था, कुछ लास्ट ईयर हुआ था। तो मेरी जो राइट हैंड की जो कलाई है, जो रिस्ट है, उस पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आ गया था, जिसकी वजह से थोड़ा सा मुझे इशू हो गया था। तो मुझे डॉक्टर ने स्ट्रिक्टली मना किया था कि आपने इस हाथ से जो है, इस हाथ को बिल्कुल स्ट्रेस नहीं देना, ज़ोर नहीं लगाना। इस वजह से मैं हाथ से बहुत ही कम आटा गूंदती हूँ। जब थोड़ा गूंदना हो इतनी क्वांटिटी में, तब मैं गूंद लेती हूँ, अदरवाइज़ मैं थोड़ा सा अवॉइड करती हूँ। तो ये शाम का टाइम है, और मेरे हस्बैंड को काफ़ी भूख लग रही थी, क्योंकि दोपहर में हम इस तरह से खाना, उन्होंने लंच वगैरह नहीं किया था, मैंने तो कर लिया था अपनी जॉब पर। तो अभी मैं उनको बना कर दे रही हूँ चीनी का पराठा, कह दें इसको क्या कहेंगे, चीनी का मैं पता नहीं इसको क्या कहेंगे, मैंने खुद ही जो है क्रिएट करके बनाया। आई डोंट नो इसको क्या कहेंगे, मैंने कभी देखी ही नहीं किसी की, या कभी सुनी भी नहीं, पता नहीं इसको क्या कहते हैं। पराठा ही समझ लें, पराठा टाइप का मैं बना रही हूँ। तो ये मैं अपने हस्बैंड के लिए बना रही हूँ चाय के साथ, क्योंकि उनको काफ़ी भूख लग रही थी, लंच नहीं किया था उन्होंने। तो बस चाय बनाऊँगी अभी मैं इसके साथ, और ये बना रही हूँ मैं। और उनको थोड़ा सा इस टाइप के जो पराठे हो, कह दें, ये थोड़े से क्रिस्पी अच्छे लगते हैं चाय के साथ, तो मैं इसलिए इसको थोड़ा सा क्रिस्पी रखूँगी। और वैसे भी इसमें चीनी है, तो ये क्रिस्पी तो डेफ़िनेटली हो ही जाएगा, क्योंकि जहाँ पे शुगर ऐड हो जाए, वो कैरामल का एक टच आता है, तो थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाता है। तो बस मैं अभी उनको यहाँ पे बना कर दे रही हूँ चाय, और उसके साथ पराठा, चीनी वाला पराठा। काफ़ी दिन से मुझे ना बड़ी तलब हो रही थी। मैं जब छोटी होती थी, तो छोटी स्कूल टाइम पे, कॉलेज में भी, तो अम्मी अक्सर बना कर देती थी। तो आज काफ़ी अर्से के बाद जो है, अभी मैं नहीं चाह रही थी कि मैं फ्रोज़न कुछ ऐसा बनाऊं या फ्राई करूं, तो मैंने सोचा कि चलो मैं ये बना लेती हूँ। मैं ख़ुद भी थोड़ा सा ले लूँगी एक पीस, और हस्बैंड को भी बना दूँगी, तो बेहतर है वो रोटी खा लें इस टाइम, पराठा खा लें। तो बस आज मैंने वो याद ताज़ा की अपने बचपन की। तो बस इसके साथ जो है केक रस्क भी रखूँगी। और कल मेरा जो है ऑफ़ है, तो कल मैंने अपनी जो जार्स वगैरह जो न्यू लिए थे, उनको भी मैं इंशाल्लाह वॉश करके और सारी चीज़ें उसमें देखूँगी, डालूँगी। और ये है सैटरडे की नाइट, और मैंने अभी जो है दाल भिगोई है, दाल के साथ मैंने राइस भिगोए हैं, और बूंदी भी भिगोई है मैंने, क्योंकि आज मैं ये सोच रही थी कि रोटी शाम में पराठा वगैरह खा लिया था, तो थोड़ा सा जो है मेरे हस्बैंड की आज फरमाइश थी कि मुझे चने की दाल का पुलाव बना कर दो। उन्हें बहुत अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा। तो इस वजह से जो है मैंने बूंदी के रायते के साथ, और आज मैंने चने की दाल का पुलाव बनाया। कबाब भी मैंने एक एक फ्राई किए, ज़्यादा नहीं किया, क्योंकि ऑलरेडी एक ही खाया जाता है, इससे ज़्यादा नहीं खाए जाते हम लोगों से। और मेरे पास दही बहुत कम थी, हस्बैंड मेरे बिज़ी थे थोड़े अपने ऑफ़िस के काम में, तो इस वजह से जितनी दही थी उसका मैंने जो है ये बूंदी का रायता बनाया, और मुझे बहुत अच्छा लगता है ये, बहुत ज़्यादा। और अभी है जी संडे मॉर्निंग, और आज मेरा बहुत दिल चाह रहा था अगेन कि मैं सेवियां बनाऊं। मुझे बहुत बचपन से दूध वाली सेवियां पसंद हैं, बहुत ज़्यादा। और अभी भी जब भी मैं अपनी अम्मी के घर जाती हूँ, तो स्पेशली अम्मी मेरे लिए मेरी फरमाइश पे बनाती हैं, मुझे बहुत पसंद है। और मैं अभी जो है बना रही हूँ, फिर मैं देखती हूँ कि मैं अभी खाई जाए या जब भूख लगेगी, बट मैं बना रही हूँ क्योंकि मेरा बहुत दिल चाह रहा था आज दूध वाली सेवियां खाने को। और इसके साथ जो है आज संडे है, तो आज मैं बनाऊंगी पराठा। आज हमारा पराठा डे होता है नाश्ते में। हम वीक में एक ही दिन पराठा खाते हैं, संडे को। और मैं तो तभी अवॉइड करती हूँ ऑयल, जो है मैं बहुत ऑयल या घी वगैरह नहीं इतना ज़्यादा लेती, मैं देसी घी में बनाती हूँ जो अपना पराठा होता है। तो जी आज संडे है, तो संडे को मेरे बहुत ज़्यादा काम होते हैं। मैंने आज सबसे पहले जो है करनी है डस्टिंग, और पूरा जो फर्नीचर है, फर्नीचर पॉलिश का स्प्रे करके उसको मैं साफ़ करती हूँ, और ग्लासेस मिरर सब साफ़ करती हूँ। उसके बाद मैंने जितनी भी शीट्स हैं
मैट्स हैं, हेयर कॉम्स, हेयर ब्रशेस, सब आज मैंने वॉश करने हैं। सबको मैंने आज वॉश करना है। धूप भी काफ़ी अच्छी निकली हुई है तो इनको मैं वॉश करूँगी। और उसके साथ जो है मैं अपने जो कपड़े हैं वो निकाल कर उनको भिगो कर और ड्राई कर रही हूँ। अक्सर मैं एंड ऑफ सीज़न सेल्स में कपड़े ले लेती हूँ क्योंकि जॉब की वजह से मुझे काफ़ी ज़्यादा कपड़े ज़रूरत आते हैं। तो अब मैं इनको निकाल के सिलेक्ट करके रख रही हूँ और ये मैं अब टेलर को दूंगी और टेलर जो है वो स्टिचिंग करने में कुछ दिन ले लेगा और जितने दिन वो लेगा तो वेदर ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। तो इसलिए इनको मैं निकाल रही हूँ। काफ़ी अच्छे अच्छे ड्रेस लिए थे मैंने लास्ट ईयर एंड ऑफ सीज़न सेल्स में, तो बस वो अभी मैं इनको ड्राई करके और फिर मैं रखती हूँ इनको और मैं बाकी काम फिर करती हूँ इसके साथ साथ। और मेरे पास जो बटर पड़ा हुआ था मैं ये सोच रही थी कि मैं उसका घी निकाल लूँ, बट मुझे अभी काफ़ी ज़्यादा भूख लग रही थी क्योंकि मैंने सुबह को 8 साढ़े 8 बजे नाश्ता किया था और मैं उसके बाद से जो है मुसलसल काम कर रही हूँ और मैं काफ़ी ज़्यादा अब थक गई थी। मेरी एनर्जी बहुत ही डाउन हो रही थी। तकरीबन अभी हो रहे हैं 2 बजने वाले थे। तो मैं इसको बटर को तो दोबारा रखती हूँ, बट मैं पहले सोच रही हूँ कि मैं चाय के साथ कुछ ले लूँ। और चाय के साथ जो है मैंने जो सुबह सेवियाँ बनाई थी वो लूँगी, उस पर शक्कर डाल के, क्योंकि मॉर्निंग में मैंने नहीं खाई थी। एक थोड़ा सा पराठा खा लिया था तो उससे ही पेट भर गया था, तो हम दोनों ने रख ली थी। मैंने फ्रिज में रख ली ताकि ठंडी हो जाएंगी तो हम लोग आराम से खा लेंगे। तो बस अभी मैं खाती हूँ सेवियाँ और उसके साथ मैंने मटन निकाल कर रखा है क्योंकि आज मेरे मियाँ जी की फरमाइश है कि नमकीन मटन बना कर दो, तो हस्बैंड को मैं वो बनाऊँगी उनके लिए। और ये जार्स जो हैं जो मैं इस्लामाबाद से लाई थी, इनको भी मैंने वॉश किया है ड्राई करके। इनमें केक रस्क डाल के रखी है और ये मैं नहीं निकाल रही थी। एक्चुअली इतनी ज़्यादा सावन के मौसम में नमी थी कि मुझे कुछ अच्छा ही नहीं लग रहा था कि कुछ लाऊं और इसमें मैं फ़िल करूं। तो अब मौसम अच्छा हो गया है तो मैं अब निमकोस वगैरह और दूसरी चीज़ें ला के और इसको फ़िल करके किचन में या टेबल पे रख दूंगी। चाय के साथ अच्छी लगती हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं निकाल रही हूँ अपना घी, खालिस घी, देसी घी, असली घी, बहुत से घरों में डिफरेंट नामों से इनको बुलाया जाता है इसको। तो ये तरीका मैंने अपनी अम्मी से सीखा है, मैं उसी को ही फॉलो कर रही हूँ। बहुत से तरीके होंगे, हर घर के अपने तौर तरीके होते हैं, बट मेरे घर में मैंने अपनी अम्मी से सीखा है। बहुत ही परफेक्ट निकलता है। इसका रंग, इसकी खुशबू, इसका जायका बहुत ही मज़े का होता है। मैं सिंपल जो है बटर को मेल्ट कर लेती हूँ चूल्हे पर ही। उसके अंदर जो है मैं 1 इलायची डालती हूँ और बिल्कुल थोड़ा सा जो गंदम का आटा होता है वो डालती हूँ। 1 चुटकी नमक डालती हूँ और इसको बस मैं हल्की आंच पे पकने के लिए रख देती हूँ। साथ साथ मैं और काम करती रहती हूँ और ये खुद ही पकता रहता है। और छोटी मशीन जो है वो मैंने वॉश करके और रख दी है धूप में ताकि ड्राई हो जाए। मेरी दोनों मशीनें सुबह से लगी हुई हैं। कपड़े काफ़ी ज़्यादा थे और कुछ मुझे वॉश भी करने थे क्योंकि काफ़ी दिन हो गए थे, तो मेरा दिल चाह रहा था कि मैं सब कुछ वॉश कर दूं, जितने भी छोटे बड़े हर चीज़, जो कपड़े वगैरह। और इसके साथ मैं ऑयल लगाऊंगी। 4 तेल हैं ये और 4 तेल जो है उसमें विटामिन ई का जो है कैप्सूल डालकर लगाऊंगी। सावन की वजह से हेयर फॉल काफ़ी ज़्यादा हो रहा है तो अब मैंने यही सोचा कि मैं कुछ दिन इसको यूज़ करूं ताकि ये ठीक हो जाए। और बटर आप देखें घी आप देखें जो बटर से मैंने बनाया है, बहुत ही अच्छा, बहुत ही कलर इसका अच्छा आपको नज़र आ रहा होगा। ये बन गया है। और ये जो कंटेनर है ये मैंने हाफ़ जो है वो मैंने कुछ दिन पहले निकाला था तो फिल हुआ था। हाफ़ जो कुछ अभी बना है वो इतना ज़्यादा नहीं था तो मैंने इसी में डाल दिया है क्योंकि मैं डेली बेसिस पे इसको खाती हूँ। मैं जो अपना जितना भी एग हो गया, कबाब हो गया, कुछ भी बनाती हूँ तो मैं उसमें यही डालती हूँ। और इसके साथ साथ जो है मैंने भिगोई है मिक्स दाल और राइस भिगोए हैं मैंने क्योंकि आटा अभी मेरे पास गूंदा हुआ नहीं है और मेरा गूंदने का भी मूड भी नहीं था क्योंकि काफ़ी ज़्यादा काम थे मेरे। और अभी शाम का टाइम है और मैं बना रही हूँ यहाँ पे चाय हमारे घर बहुत ज़्यादा बनती है, बहुत हम दोनों शौकीन हैं। उसके साथ जो है मैं लूँगी ये जो मेट्रो से मैं रात को लाई थी, ये फ्राई करके थोड़ा सा हम लेंगे, फिर मैं रात के खाने की तैयारी करती हूँ। और मिक्स दालें जो हैं वो हो गई हैं यहाँ पे रेडी, बहुत ही मज़े की बनती हैं। इसके ऊपर मैंने बटर डाला है होममेड। और उसके साथ जो है मैंने बनाया है नमकीन गोश्त, बहुत ही फेमस और ट्रेडिशनल डिश है हमारी जो हम लोगों की तरफ बनाई जाती है और खाई जाती है, बहुत टेस्टी होती है। उसके साथ जी मैंने बनाया है बॉइल्ड राइस और थोड़ा सा मक्खन जो है मैंने घी से बचा कर रख लिया है ताकि हम लोग इसको यूज़ कर सकें। सब्जियों में और दालों में काफ़ी अच्छा लगता है। तो गाइज़ ये थी मेरी आज की वीडियो
और आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा और अपना ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह ताला आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।